बढ़िया गीत आपने सुना। अब मेरी कविता से समापन होना है प्रोग्राम का, क्योंकि 5 बज चुके हैं। कुसुम मेघवाल मैडम साहब के साथ में दूसरी बार मंच पर हूँ, शायद आपको याद नहीं है। एक बार 2010 में हमारे दिल्ली से सटे गाजियाबाद में महिला सशक्तिकरण का प्रोग्राम हुआ था। वहाँ पर आप चीफ गेस्ट थी और मैं भी वहाँ कविता सुनाने के लिए गया था। हालांकि बड़ा पतला सा हुआ करता था जब मैं। ये समाज का प्यार है कि 57 किलो से 77 किलो हो गया। तो ये पिछले दिनों मैडम के जो हस्बैंड है भगीरथ प्रसाद जी, वो भी कई प्रोग्रामों में हमारे साथ रहे मध्य प्रदेश में। अभी शशि भूषण जी बता रहे थे, ये सच्चाई है। मेरे जो ग्रैंडफादर थे घनश्याम दास, उन्होंने 1956 में बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी। मेरे नाना जी, मेरे दादाजी भी गाते थे, ये हमको विरासत में मिली है। मेरे दादाजी गाते थे, मेरे नाना जी गाते थे और दोनों मिशन पर गाते थे। मेरे नाना जी बाद में बौद्ध भिक्षु हो गए, ओम प्रकाश बौद्ध नाम था उनका। अब दोनों इस दुनिया में नहीं है। मेरे पिताजी अकेले थे, मेरे दादाजी अकेले थे। मैं भी शशि भूषण की तरह 3 भाई है। तो जो हमको हमारे बाप दादों से, नानाओं से और उन्होंने जो अपने महापुरुषों से सीखा है, बस वही चीज आगे बढ़ा रहे हैं। मैं प्यार मोहब्बत की कविताएं करता था 2009 तक, 10 तक, 2012 तक, लेकिन मैंने 10 में मिशन मूवमेंट की कविताएं लिखनी शुरू की थी। 2012 में एक मेरे साथ हादसा हुआ था सैफई महोत्सव में। वहाँ एक ऐसे कुछ एक कवि ने कुछ बोल दिया था कवि सम्मेलन में, तो मैं 2012 में कवि सम्मेलनों को अलविदा कह के चला आया। और 2012 से लेकर के और आज तक सिर्फ मिशन मूवमेंट की कविताएं सुनाता हूँ और कुछ नहीं सुनाता। मैं जब प्यार मोहब्बत की कविताएं सुनाता था तो बड़े बड़े कवियों के साथ मंच शेयर करता था। स्टेडियम में पीछे के रास्ते से जाना, पीछे के रास्ते से आना, मोटी सी पेमेंट लेना। मुझे मालूम है यहाँ उतनी पेमेंट नहीं मिली, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ, जब मैं कभी, आज तो रिजर्वेशन होता है, AC फर्स्ट में जाना होता है, AC सेकंड में जाना होता है, बाई एयर भी जाना होता है कविता सुनाने के लिए। लेकिन 5 साल पहले ऐसा भी दौर था कि जब कविता सुनाने के लिए, जब मैं और मेरे साथ मेरे एक ताऊ जी का लड़का है, आजकल वो इंजीनियर है, वो मैं उसको अपने साथ लेके जाता था मैडम जी। तो हम लोग जब टिकट कंफर्म नहीं होती थी हमारी, तो हम जो लेटरिन के बीच की जगह होती है ना, दोनों लेटरिन के बीच में रेल में, वहाँ लेट करके हम लोग सफ़र करते थे 1000 किलोमीटर का। तो वो मेरा भाई मुझसे कहता था, नामा साहब, कि भैया तुम इतनी अच्छा खासा बिजनेस है अपना, अच्छी खासी कविता सुना के पैसे कमा लेते थे, यहाँ क्या करोगे? यहाँ दलित समाज को ये पता नहीं है कि कविता होती क्या है। यहाँ तो लोग गांव देहात में चले जाओ तो वहाँ वही फूल गाने बजते हैं, मिशन मूवमेंट को ज़्यादा नहीं समझते। तो मैंने एक बात उस समय कही थी और आज मुझे उस बात पे फक्र होता है कि जो मैंने उस समय कहा था वो कहीं ना कहीं सार्थक हुआ। मैंने कहा था कि जो ये युवा फेसबुक और व्हाट्सएप पे आ रहा है ना, जो ये युवा फेसबुक व्हाट्सएप पे नई जनरेशन आ रही है, जिस दिन ये युवा जो आज मोटरसाइकिल में 100 रुपए की पेट्रोल डलवा करके अपनी गर्लफ्रेंड को मोटरसाइकिल में बिठा करके 500 रुपए की टिकट PVR में खरीद करके पिक्चर देखता है पॉपकॉर्न खाते हुए, जिस दिन ये मेरी कविता को सुनने लगेगा, उस दिन मेरे पास पैसा भी आ जाएगा और नाम भी आ जाएगा। ये मैंने 5 साल पहले बात कही थी। आज मुझे ये कहते हुए गर्व होता है कि मैं देश का पहला दलित कवि हूँ, पहला बाबा साहब का बेटा दलित कवि हूँ, जो देश के 22 राज्यों में लगभग 1000 से ज्यादा कवि सम्मेलन में होती है। ये छोटी बात नहीं है, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी बात, आपके लिए शायद छोटी लग रही होगी, कि जो कवि सम्मेलन मैंने दलित समाज के 250 रुपये से शुरू किए थे, कभी अम्बेडकर भवन, रानी झांसी रोड, दिल्ली पर, आज उन कविताओं को मुझे 50,000 40,000 रुपये 100 के मिलते हैं। और बुलाते लोग, IAS PCS की लॉबी बुलाती है, इंजीनियर्स डॉक्टर्स की लॉबी बुलाती है, संसद भवन में हम दोनों भाइयों को बुलाते हैं। तो मुझे लगता है कि 5 साल में जब यहाँ तक आया है, तो कम से कम जब ये युवा पीढ़ी और बाबा साहब को समझेगी और सुनेगी, तो कम से कम ये कविताओं का कारनामा थोड़ा सा आगे और जाएगा। और आने वाले 10 साल, 20 साल, 50 साल, 100 साल के बाद में जब हम नहीं रहेंगे, मैडम नहीं रहेंगी, और जब कभी कोई दलित साहित्य का इतिहास लिखेगा, नामा साहब नहीं रहेंगे, तो ये कहीं ना कहीं कोई ना कोई किसी ना किसी पेज पर ईमानदारी से ये जरूर लिखेगा कि 2 लड़के थे बड़े पागल, 2 लड़के थे बड़े पागल, योगी मोदी सरकार में, मनुवादियों की पूर्ण बहुमत की सरकार में मंच पर खड़े होकर के खूब गालियां देते थे। वो राहुल नागपाल से हमने कुछ नहीं कमाना। शशि जी ने बहुत कुछ कहा। एक बहुत मेरी प्यारी कविता है, वो मैं बस आपको आपके बीच रखना चाहूँगा 5-4 मिनट में। मैंने शोध किया मैडम, बाबा साहब ने कहा था कि अंतरजातीय शादी होनी चाहिए,
तो मैंने अंतरजातीय शादी पर एक कविता लिखी थी जो देश में सबसे ज्यादा फेमस हुई। मेरी कविता युवाओं ने सबसे ज्यादा सुनी कि जो लड़की हमारे घर में दूसरी बिरादरी की आती है वो अकेली नहीं आती साहब, वो 33 करोड़ देवताओं के साथ हमारे घर में आती है। तो हम उसका विरोध नहीं कर पाते। और जो लड़की हमारी उनके घर में जाती है वो सबसे पहले वैष्णो देवी के दर्शन करके आती है। अर्थात ये जो अंतरजातीय शादी वाला मामला है ना, ये दोनों तरफ से घाटे का सौदा पैदा हुआ, दोनों तरफ से घाटे का सौदा हुआ। अब ये फिल्म आई है मुक्केबाज, आपने देखी हो, शायद परसों तरसों रिलीज हुई थी। उसमें इस कविता की कुछ लाइनों को लिया गया फिल्म में, तो बस वो कविता मैं आपको सुनाने की कोशिश कर रहा हूँ। और थोड़ा सा सुन ले, मैंने 4 अंतरे इसमें लिखे, 2 अंतरे उन लड़कों के लिए लिखे जो मोहब्बत अभी कर रहे हैं। मेरी कविता लड़के सुनते क्यों है? मेरी कविता इसलिए सुनते हैं मैडम जी कि मैंने मोहब्बत और मिशन दोनों को साथ साथ रखा है, तो युवा पीढ़ी मुझे सुनती है। तो जिन लड़कों का इलू इलू चल रहा है, जिन लड़कियों का इलू इलू चल रहा है, वो सुने, मिशन को भी समझे और मोहब्बत को भी समझे। मैंने कहा अगर मोहब्बत करते हो, मैंने भी की थी, कोई मोहब्बत करना गुनाह नहीं है, लेकिन इतना ध्यान रखना कि मोहब्बत के चक्कर में कहीं मिशन पीछे ना छूट जाए। बाबा साहब की उम्मीदें हैं आपसे, बाबा साहब की उम्मीद आपसे पीछे ना छूट जाए। जब लड़का मोहब्बत करता है ब्राह्मण की लड़की से, मेरे जैसा करता है, तो वो क्या कहता है, यहाँ से कविता का जन्म होता है। 2 अंतरे सुने, और 2 अंतरे उनके लिए सुनाऊंगा जिनकी शादी हो गई है ब्राह्मणी से, उनकी घर में औकात क्या है ये भी बताऊंगा। मैं चाय नहीं मिलती उनको बेचारों को, बस थोड़ी सी सुन ले, ऊर्जा सी बना के एक बार दोनों हाथ खड़े करके ताली हो जाए। लड़का कहता है इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं। लड़का किससे कहता है? लड़की से। कौन सी लड़की? जो मनुवादी लड़की है। हम बाबा साहब के बेटे, वो मनु की वंशज, अब कैसे मेल हो जाएगा दोनों के बीच? लड़का समझाता है लड़की को, इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं। इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं। इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं। और साहब महसूस करें मेल कैसे नहीं है। मेल ऐसे नहीं है, मैं मनुवाद का विरोध करूं, तुम उसकी पूरक हो जानी। मैं मनुवाद को गाली देता हूं, तुम सुबह रोज लोटा लेकर के मंदिर में जाती है। मैं मनुवाद का विरोध करूं, तुम उसकी पूरक हो जानी। मैं मनुवाद का विरोध करूं, तुम उसकी पूरक हो जानी। तुम रामायण गीता पढ़ती जो मैंने बिल्कुल ना मानी। ताली बजा सकते हो यहाँ भी। मैं मनुवाद का विरोध करूं, तुम उसकी पूरक हो जानी। तुम रामायण गीता पढ़ती जो मैंने बिल्कुल ना मानी। और संग तेरे देवी को पूजूं, मैडम जी, कि संग तेरे देवी को पूजूं, ये अपने बस का खेल नहीं। इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं। इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं। और एक और मजेदार सुने, मैंने बिल्कुल ऐसा लिखा जो दिल पर सीधा सा ठक करके लगे, और लगे तो फिर मुझे बताना। मैं मूल निवासी भारत का, मैडम जी विशेष इस लाइन पर विशेष ध्यान चाहता हूँ। मैं मूल निवासी भारत का, तुम वंशज देश लुटेरों की। मैं भारत का मूल निवासी हूँ, और तेरे बाप दादे जो थे वो थे जिन्होंने इस देश को लूटने के इरादे से कभी आए थे। मैं मूल निवासी भारत का, तुम वंशज देश लुटेरों की। मैं रहूं बुद्ध की शरण सदा, तुम बात करोगी फेरों की। ये देखा है मैंने साहब, पहले शादी बौद्ध धर्म से, फिर हिंदू धर्म से। एक ही रात में एक दूल्हा दुल्हन की 2-2 बार शादी। मैं तो कहता हूँ इनके एक बार कोर्ट मैरिज और करा दो, बिल्कुल पक्की हो जाएगी इस बार। कि मैं मूल निवासी भारत का, तुम वंशज देश लुटेरों की। मैं रहूं बुद्ध की शरण सदा, तुम बात करोगी फेरों की। और जो बुद्ध शरण ना जाती हो, मैं तो बैठूं ऐसी रेल नहीं। इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं। इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं। तो ये मैंने 2 बातें आपको बताई कि कैसे बचा जा सकता है, क्या क्या समझा के लड़की से बचा जा सकता है। लेकिन जो लोग उसके बावजूद ही जिन्होंने शादी कर ली है,
तो उनकी औकात क्या है। घर में 2 लाइन जरा उनके लिए और सुन लें, बेचारे पीड़ित लोग हैं। अगर पत्नी घर में होती है ना, मैडम जी जैसा, हमारे जैसा कोई आदमी घर में पहुंच जाता है, नामा साहब जैसा कोई पहुंच जाता है, कह रहे वो राहुल नागपाल जी आए, वो कहते हैं ना, तो चाय भी खुद ही लाता है बना के। पूछो कि बेटा क्या हुआ, घर वाली कहाँ, कह रहे वो चाय नहीं पिलाती चमारों को। मुझे डर लगता है कैसे पिलाइए, बर्तन कौन धोएगा। वो तो IAS था, PCS था, इसलिए शादी कर ली। तुमसे तेरे परिवार से थोड़ी शादी करी है, वो सिर्फ IAS PCS से शादी करती, उसके परिवार से कभी नहीं करती। और यहाँ से कविता को सुने, मैं राम कृष्ण का क्रोध करूं वो उन्हें पूजन को जाती है। अब घर में पत्नी बन के आ गई ना, तब तो सुबह ही रोज लोटा लेकर के जाएगी और मैं विरोध भी नहीं कर सकता क्योंकि घर चलाना है। कैसे, मैं राम कृष्ण का विरोध करूं वो उन्हें पूजन को जाती है, और जय भीम करूं मैं अगर किसी से मुझको आंख दिखाती है। बजाओ ताली, रोक क्यों नहीं। मैं राम कृष्ण का विरोध करूं वो उन्हें पूजन को जाती है, जय भीम करूं मैं अगर किसी से मुझको आंख दिखाती है। और अगली लाइन बिल्कुल ऐसी लिखी है मैंने, अगर दिल और दिमाग में लग जाए ना तो मुझे बताना। मैं राम कृष्ण का विरोध करूं वो उन्हें पूजन को जाती है, जय भीम करूं मैं अगर किसी से मुझको आंख दिखाती है। और देवी दुर्गा को घी असली, बिल्कुल लाइव बता रहा हूं, मजे की बात बता रहा हूं। जब नवरात्रे चलते तो असली घी में चिरागी जलती है घर में, और पति कहते जरा मेरी भी रोटी चिपड़ दो, दिमाग खराब हो रहा है, या देवता को घी नहीं तेरी रोटी चिपड़ दो। क्या देवी दुर्गा को घी असली, मेरी सब्जी में तेल नहीं, इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं, इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं। और कविता का बिल्कुल अंतिम 4 लाइनें आपको सुना रहा हूँ, और ये मैंने मैडम अपने भुगत भोगी लाइन कविता लिखी। ये बिल्कुल लाइव किस्सा आपको सुना रहा हूँ मैं, हकीकत का किस्सा, जहाँ से इस कविता का ये अंतिम लाइनें लिखी। मेरी छोटी सिस्टर की शादी थी, मेरे एक मित्र थे पॉलिटेक्निक में मेरे साथ थे, हरजीत सिंह जाटव, उनकी पोस्टिंग हो गई मुरादाबाद में। तो मैं उनको शादी का कार्ड देने के लिए गया, बहन की शादी का कार्ड देने के लिए गया। तो मैंने बैल बजाई उनके घर पे पहुंच के, जब बैल बजाई तो छोटा सा बच्चा निकल करके आया घर में से। मैंने पूछा हरजीत सिंह जाटव का घर यही है? बोले हाँ यही है। आप कौन? मैंने कहा बेटा अंदर जाके कहो कि राहुल नागपाल आए, पापा के बचपन के दोस्त। तो उसने अपनी मम्मी को जाके बोला, उसकी मम्मी ने कहा हाँ तेरे बाप का बचपन का दोस्त है, गेस्ट रूम खोल दे बैठ जाएगा। अब मैं बैठ गया गेस्ट रूम में साहब, बिल्कुल लाइव किस्सा सुना रहा हूँ। और मैं 10 मिनट 20 मिनट 25 मिनट आधा घंटा हो गया, और अब मैं सर खुजाने लगा, सोच रहा कि मेरे बचपन के दोस्त का घर है, ना चाय है ना कॉफी है ना पानी है ना कोई राजी खुशी पूछ रहा कि कारण क्या है। इतनी देर में वो बच्चा छोटा सा दोबारा घूमते हुए फिर आया। फिर मैंने नवाज साहब उससे पूछा, मैंने कहा बेटा घर में कौन कौन है? बोले मम्मी टीवी देख रही है, पापा ऑफिस गए 5 बजे आएंगे। मैंने कहा अच्छा चलो 4:30 बजे आधा घंटे में आ जाएंगे। मैंने कहा तुम्हारा क्या नाम है? बोले अनमोल कुमार मिश्रा। ये देखो मजे की बात, अनमोल कुमार मिश्रा। मैंने कहा तेरा बाप का सरनेम तो जाटव था, तू मिश्रा कैसे हो गया? बाप का सरनेम जाटव, बेटे का सरनेम मिश्रा। मैंने पूछा तेरे बाप का सरनेम जाटव था, तू मिश्रा कैसे हो गया? कहने लगा अंकल जी अंदर की बात है। तो चाचा को बता दे तो घर की बात है। मैंने कहा बेटा चाचा को बता दे तो घर की बात है। कहने लगा वो बोले मेरी मम्मी मिश्रा है। बीमारी वहां थी कि बेटा घर में मिश्रा नहीं लाओगे तो फिर तो वही मेरे दादाजी कहते थे कि पिताजी से पापा हुए, पापा से हो गए पा, और पा से हुए डैडी, डैडी से हो गए डैड। जीते जी खत्म कहानी, जीते जी खत्म कहानी। अब तो सरनेम भी उसका, तनख्वाह भी उसकी, तू हो गया गधा घर में। भाई यहां से कविता का आनंद सुने, क्लाइमैक्स सुने कि मैं जाटव मेरे बच्चे मिश्रा, कि मैं जाटव मेरे बच्चे मिश्रा, यूं असर हुआ घर वाली का, और सास मेरी मुझे गाली दे, सहयोग मिलाना साली का। साली कितनी प्यारी होती है ससुराल में। सारा घर का है नामा साहब, सारा घर का है। कजी रिश्तेदार कल चले जाना, कजी नहीं मैं तो आज ही जाऊंगा, मेरी तो ऑफिस की छुट्टी हो रही है, मेरे तो बिजनेस का नुकसान हो रहा है। और साली आके कहते जी जब कल चला जाइयो। बोले कल के हम तो परसों चले जाएंगे, हमारा कौन सा नुकसान हो रहा है। ये होता है साहब, लेकिन ये वही होता है, वहां नहीं होता। वहां साली कह देती है खबरदार जो झांक के भी देखा। यहां से कविता का आनंद लें कि मैं जाटव मेरे बच्चे
बच्चे मिश्रा यूं असर हुआ घरवाली का, और सास मेरी मुझे गाली दे सहयोग मिला ना साली का। और नागपाल इस नागवंश को, ये जितना भी नागवंश है ना, SC ST OBC सब नागवंश में से निकले हैं, कि नागपाल इस नागवंश को इससे बढ़कर जेल नहीं, इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं, इस जन्म में अपना मेल नहीं, ये प्यार मोहब्बत खेल नहीं। बहुत अच्छी आपने सुनी, बहुत बढ़िया सुना। दोबारा कभी बुलाओगे, शशि भूषण जी कह गए कि बुलाते रहोगे तो आते रहेंगे, तो आप बुलाइए उन्हें। कविता बहुत अच्छी थी, आपकी तालियां बहुत कमजोर थी, एक बार बजा दो, विदा कर दो। कभी ये अपने, मेरा जब गला ठीक होता है ना, मैं बिल्कुल बताऊं, यूट्यूब पे इसके कई वीडियो पड़े आप देखेंगे, जब मेरा गला ठीक होता है और सामने हजारों की तादाद में पब्लिक होती है ना, तो सबसे ज्यादा लड़के और लड़के इस कविता को सुनते हैं। तो बहुत अच्छी कविता थी, आपने बहुत अच्छे तरीके से सुना, तो बिल्कुल, और दिल की गहराइयों से मैं बलुत्रा के साथियों का, राजस्थान के साथियों का हृदय से धन्यवाद करता हूँ, मंच के साथियों का धन्यवाद करता हूँ, सारी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का, संचालक साहब के लिए एक बार जोरदार ताली बजा दो, वो कल से सबके लिए बजवा रहे हैं, एक बार उनके लिए बजा दो। हमारे नामा साहब सबसे जवान साथी इस टीम के हमारी के, तो सब लोग यूं ही करते रहें, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, सब स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, और मैं सब